ये देखिए दोस्तों हमारा टॉय कितना क्यूट टॉय है। ये देखिए दोस्तों हमारा टॉय खिलौने कितना क्यूट क्यूट है। वाह ये देखिए दोस्तों, वाह ये देखिए दोस्तों हमारी बाइक कितनी क्यूट बाइक है। वाह ये देखिए दोस्तों हमारी स्कूटी कितनी क्यूट है। वाह ये देखिए दोस्तों हमारा हाथी कितना क्यूट है। वाह ये देखिए दोस्तों हमारी कार कितनी क्यूट है। वाह ये देखिए दोस्तों हमारी जेसीबी कितनी क्यूट है। ये देखिए दोस्तों हमारी ट्रक कितनी क्यूट है। वाह ये देखिए दोस्तों हमारी स्कूटी कितनी क्यूट है। वाह ये देखिए दोस्तों हमारा गुड्डा कितना क्यूट गुड्डा है। वाह ये देखिए दोस्तों हमारी पंछी कितनी क्यूट पंछी है। वाह ये देखिए दोस्तों हमारा ऑटो रिक्शा कितना क्यूट ऑटो रिक्शा है। वाह ये देखिए दोस्तों हमारी नोवा कार कितनी क्यूट है। वाह ये देखिए दोस्तों हमारी बोलेरो कार कितनी क्यूट है। वाह ये देखिए दोस्तों हमारा ये वाला गुड्डा भी कितना क्यूट गुड्डा है। वाह ये देखिए दोस्तों हमारी गुड़िया भी कितनी क्यूट गुड़िया है। ये देखिए दोस्तों, वाह ये देखिए दोस्तों हमारा ये वाली गुड़िया भी कितनी क्यूट है। वाह ये देखिए दोस्तों हमारी जेसीबी कितनी क्यूट जेसीबी है। वाह ये देखिए दोस्तों हमारी थम्सन कार कितनी ये देखिए स्कॉर्पियो कितनी क्यूट है। वाह वाह देखिए दोस्तों हमारे खिलौने कितने क्यूट क्यूट टॉय हैं। ये देखिए दोस्तों, वाह हमारे टॉय कितने क्यूट क्यूट टॉय पड़े हैं। ये देखिए दोस्तों, वाह ये देखिए दोस्तों हमारी गुड़िया गुड्डे कितने क्यूट क्यूट गुड़िया गुड्डे हैं। वाह हमारा हाथी कितना तेज चलता है। वाह ये देखिए हमारा ऑटो रिक्शा कितना तेज चलता है। वाह ये देखिए हमारी बाइक कितनी तेज चलती है। वाह बाइक मेरी बाइक ये देखिए दोस्तों मेरी बाइक कितनी तेज चलती है। वाह ये देखिए हमारी कार कितनी स्कूटी कितनी तेज चलती है। वाह ये देखिए हमारी जेसीबी कितनी तेज चलती है। वाह ये देखिए हमारा ट्रक कितना क्यूट है। वाह ये देखिए हमारी थम्सन कार कितनी तेज चलती है। वाह ये देखिए हमारी जेसीबी कितनी तेज चलती है। वाह ये देखिए हमारी बाइक कितनी तेज चलती है। वाह ये देखिए हमारी स्कूटी कितनी तेज चलती है। वाह स्कूटी के ये देखिए दोस्तों हमारे टॉय खिलौने कितने क्यूट क्यूट टॉय खिलौने पड़े हैं। वाह ये देखिए दोस्तों हमारे टॉय खिलौने कितने क्यूट क्यूट टॉय खिलौने हैं। वाह ये देखिए दोस्तों हमारे टॉय खिलौने कितने क्यूट क्यूट है। ये देखिए दोस्तों, वाह ये देखिए दोस्तों स्कूटी कितनी प्यारी लग रही है। वाह ये देखिए दोस्तों ऑटो रिक्शा, ये देखिए दोस्तों बाइक, ये देखिए दोस्तों हाथी, ये देखिए दोस्तों जेसीबी, ये देखिए दोस्तों बोलेरो, ये देखिए दोस्तों स्कॉर्पियो थम्सन, ये देखिए दोस्तों इनोवा, ये देखिए दोस्तों स्कॉर्पियो, ये देखिए दोस्तों ट्रक, ये देखिए दोस्तों जेसीबी, ये देखिए दोस्तों गुड्डा डॉग, ये देखिए दोस्तों गुड़िया कितने प्यारे प्यारे गुड़िया हैं। ये देखिए दोस्तों गुड्डी, वाह कितने प्यारे प्यारे खिलौने हैं हमारे। ये देखिए दोस्तों हमारे टॉय खिलौने कितने क्यूट क्यूट टॉय